स्टूडेंट्स कौन तुम जान विश्वर सर्वबृहत वर्षा वन होउछि अमेजन वर्षा वन। एही विशाल इकोसिस्टम दक्षिण अमेरिकार 9टी देश में प्राय 6.7 नियुत वर्ग किलोमीटर रे व्यापी, जार अधिकांश ब्राजिल में अवस्थित। पृथ्वी थिबा समस्त जनाशुना प्रजाति मध्य प्राय 10% एठारे बास करती, जो लक्ष लक्ष कीटपतंग प्रजाति, हजार हजार उद्भिद प्रजाति एवं स्तन्यपायी पक्षी सरीसृप एवं उभयचर प्राणी एक विशाल परिसर अंतर्भुक्त। एठारे आदिवासी मध्य बास करती। जदि आपण माने ए विषय आगु जानिथिले तेबे हमकु कमेंट करी जणाइबे।